बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। आज जो मेरी वीडियो है ये है सैमुई सिरप के हवाले से। ये सिरप के फॉर्म में आती है 120 ml में होती है। इसके अंदर जो फार्मूलेशन है ये है आई बिलीव इसके अंदर मौजूद है। ये किसी मेडिकल स्टोर फार्मेसी से आप लोग को बिल्कुल बआसानी मिल सकती हैं। ये एक मल्टीनेशनल कंपनी की ब्रांड्स है। तो आज मैं इसकी कंप्लीट रिव्यू आप लोग के साथ शेयर करने वाला हूँ कि इसके यूजेस, साइड इफेक्ट, डोजेस क्या क्या हैं। तो चलो कोई टाइम वेस्ट के बगैर वीडियो को शुरू करते हैं। तो इसके इस्तेमाल की जाती है। इस सिरप को शुगर वाले मरीज़ भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये शुगर फ्री सिरप है। इसको कांसी के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। इसको बलगमी कांसी के लिए इस्तेमाल की जाती है। बलगमी कांसी इसे ख़त्म हो जाएगी। इसके अलावा इसको खुश्क कांसी के लिए भी इस्तेमाल की जाती है। खुश्क कांसी के लिए मुफीद किस्म के सिरप हैं। तो आप लोग इसको बलगमी कांसी के लिए और खुश्क कांसी के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। और जिन लोगों को सांस लेने में दुश्वारी होती है तो उसके लिए बेहतरीन सिरप है। आप लोग उनमें इस्तेमाल कर सकते हैं। जिन लोगों की सांस लेने में दुश्वारी हो रही है तो आप लोग उनमें भी इस्तेमाल कर सकते हैं। सांस लेने की तकलीफ के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। ये ब्रोंकाइटिस के लिए मुफीद किस्म के सिरप हैं। ये खुश्क कांसी के लिए इस्तेमाल किया जाता है। बलगमी कांसी के लिए इसका इस्तेमाल की जाती हैं। ये सिरप हर किस्म की कांसी के लिए बेस्ट है। हर किस्म की कांसी के लिए मुफीद सिरप है। ड्राई कप के लिए आप लोग इसको यूज़ कर सकते हैं। ब्रोंकाइटिस के लिए आप लोग इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। इस सिरप से बलगम जो है ये पतला हो जाती हैं। ये बलगम को पतला करके खारिज करने में मदद देता है। ये गले की खारिश के लिए भी आप लोग इस्तेमाल कर सकते हैं। गले की खारिश में ही मुफीद शरबत है। सांस के अमल में आसानी पैदा करता है। और खुश्क कांसी के लिए और हर किस्म के कांसी के लिए आप लोग इसको यूज़ कर सकते हैं। बेस्ट किस्म के सिरप हैं। तो इसका इस्तेमाल करने का तरीका क्या है, डोजेस क्या है। तो इसका मकदार खुराक ये है कि बड़ों के लिए 1 चाय का चम्मच दिन में 3 बार इस्तेमाल किया जाता है। और छोटे बच्चों के लिए दिन में 1 चाय का चम्मच दिन में 2 बार आप लोग इस्तेमाल कर सकते हैं, या आप अपने डॉक्टर के हदायत के मुताबिक इस्तेमाल करें। अगर इसकी साइड इफ़ेक्ट देखा जाए तो इसके ऐसे कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है, लेकिन कुछ ही लोगों में इसके बदअसरात हो सकते हैं। जैसे बदहज़मी से हो सकती है और उल्टी आ सकती है और मतली से हो सकती हैं इसके, और ऐसे कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। कंट्राइंडिकेशन के बारे में बात करें तो इसके ऐसी कोई कंट्राइंडिकेशन नहीं है। तो उम्मीद करता हूँ आप लोग इन्फॉर्मेशन पसंद आएगी। अगर आप लोग ये सिर्फ इस्तेमाल कर रहे हो तो पहले अपने डॉक्टर से ज़रूर मशवरा करें, उसके हदायत के मुताबिक इस्तेमाल करें। हम आप लोग ऐसे मालूमात इन्फॉर्मेटिव वीडियो बना रहे हैं और ये भी एक मालूमात इन्फॉर्मेटिव वीडियो है। वीडियो कैसे लगे हमें कमेंट करें। हमारे वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारे फेसबुक पेज को लाइक करें, टिकटॉक अकाउंट को ज़रूर फॉलो करें। हमें इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।